हल्का असम्बली महेश्वरम में गरीब खवातीन में सिलाई मशीनों की तकसीम। शाही नगर के इलाके में तेलंगाना स्टेट माइनॉरिटी फाइनेंस कॉरपोरेशन के तहत गरीब खवातीन में सिलाई मशीनों की तकसीम रुकन असम्बली तिग्गला कृष्ण रेड्डी के हाथों अमल में आई। इस मौके पर रुकन असम्बली के हमरा जिम्मेदारों के अलावा पार्टी के कारकुनान भी मौजूद थे। बहुत खुशी की बात है, आज बालापुर मंडल जलपली म्यूनसिपालिटी में शाही नगर में 73 जो है स्विंग मशीन दे रहे। तेलंगाना राष्ट्र अपना मुख्यमंत्री केसीआर ने जो है कोई कुछ नहीं कर सके। 10 साल जो है मैं हमारा माइनॉरिटी का वोटा लेके कांग्रेस वाले यहाँ आके सूरत भी नहीं बता सके, मगर तेलंगाना आने के बाद हमारा विक्रम रेड्डी एमपीपी, वाइस एमपीपी और उमर भाई, बाकी के आदित्य खलीफा, मजर अली पटेल, लतीफ खान, अजीज, नजीर और रत्नगली डीएमओ, ये सब जो है 14 साल जो है अपने मुख्यमंत्री तेलंगाना फिरते फिरते हर गली, हर बस्ती, हर गांव में, हर सिटी में फिरते देख के जो है जो माइनॉरिटी गरीब लोग हैं वो लोग खुद भी करना बोलकर जो है उनका दिल में होके 12% रिजर्वेशन देना बोलकर जो सेंट्रल लेके वो भी तामिल हुए तो और मुसलमान भाइयों का गरीब वाला ऊपर आने का कोशिश कर रहे हैं। आज जो है 73 दे रहे, बाकी के जितना भी होने दो जो ट्रेनिंग लेके और सर्टिफिकेट जो लिए सबको देने के लिए हम तैयार हैं, उसका कुछ जरूरत नहीं है। हमारा मुख्यमंत्री गरीब लोग मासूम बच्चे जो रहते वो लोगों का जो है रोजगार चलते रहता और कल्याण लक्ष्मी 51,000 थे 75 हो गया। हम लोग एमएलए कुछ के जो है 75 बसने होते बोले तो इमीडिएटली असेंबली में जो है 1,01,116 रुपये काम करके जो है से दे रहे। ये खुशी की बात है। कल्याण लक्ष्मी शादी मुबारक और गरीब लोगों के लिए हमारा मुख्यमंत्री दे रहे हैं। खासकर बात है एक गुरुकुल पाठशाला जो माइनॉरिटी के दो गुरुकुल पाठशाला पर लेके आए, मगर यहाँ शाही नगर में अपने को स्कूल्स का बिल्डिंग नहीं है, उसीलिए जो है गुरुकुल में चल रहा। परसों में जाके देखा गरीब मुसलमानों को भाई 240 लोग जो है वहाँ गुरुकुल में जो है पढ़ रहे गरीब लोग। उसमें जो है मैं गुजारिश करता हूँ अभी बाकी के कोई भी कुछ हो रहे तो अब आते इलेक्शन में कांग्रेस वाले जो हम माइनॉरिटी को ऐसा करे कुछ नहीं कर सके। खाली खबरस्तानों को जो है पहाड़ी कोड़ा लगाने के लिए नहीं हो सके वो लोगों से। अब देखे मल्लापुर, वेंकटापुर कैसा रोड हुआ, कैसा तरक्की हुआ, कैसा लाइटा है, आना जाना अच्छा हुआ। अभी भी करना है, अभी भी थोड़े करना है। परसों जो है हम पूरा एमपी साहब, वाइस एमपी साहब, बाकी के हमारा एमपीडीसी ये पूरा लोग जो बैठ के 30 करोड़ रुपए जो है माइनॉरिटी के लिए लगाना बोलकर देने का के लिए कायम है। इसलिए सारे मैं गुजारिश करता हूँ कोई कुछ भी बोलने दो, आने वाले गवर्नमेंट फिर कभी भी इलेक्शन होने दो, टीआरएस पार्टी चंद्रशेखर राव जो मुख्यमंत्री बना